अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप लोग खैर खैरियत से होंगे और ख़ुश होंगे। माशाल्लाह जी, जो है हमारा आज की जो वीडियो है कल का मुझे बहुत अच्छा रिस्पांस मिला है और आज जो है माशाल्लाह हम इनके लिए वीडियो बना रहे हैं जो हमारे जो है वो न्यू सब्सक्राइबर आए हैं माशाल्लाह। और ये हमारे माशाल्लाह जी पेयर है, ये हो गया और ये हो गया। कल की वीडियो में आपको दिखाया था जो हमने इस जगह पे पेड़ रखे हुए थे, वो हमने इसको मतलब ये जाली सी हमने जो है उसको हटा दी थी, क्योंकि वो जो भाई लेके आने वाले थे मतलब लेने आने वाले थे, उन भाई का बेचारे का एक्सीडेंट हो गया है। तो उनके लिए भी दुआ करें, अल्लाह पाक उन्हें जो है वो जल्द से जल्द सेहत दे। उनके पास मेरी जो है वो पिक्चर्स वगैरह आई थी, वो मैं शेयर आपके साथ नहीं कर सकता। मैंने उनसे पूछा था कि मैं शेयर कर लूँ, कहते नहीं नहीं भाईजान शेयर आप मत करिएगा। तो मैंने कहा ओके हो गया। तो ये देखें, ये जो पेयर था आपको दिखाया था कि वो सामने जो दो ब्लैक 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 हैं ना दोनों, ये माशाल्लाह पेयर है और ये इनको सील करना था, इसलिए मैंने उनको अभी खुला कर दिया था। तो अभी वो जो है आने वाले थे, तो मैंने सोचा चलो उनको एक साइड पे मैं कर दूं ताकि वो जो है वो आसानी से देख सकें। साइड पे कर दिया था मैंने, बॉन्ड भी हो गया माशाल्लाह। अब जो है इसको मैं इसलिए छोड़ देता हूँ क्योंकि इनका बॉन्ड नहीं अब टूट सकता, इतना जो है ये परफेक्ट बॉन्ड हो गया। अब कोई भी बर्ड इसके पास आएगा तो उसके पास जाएगा नहीं। हाँ, हम ये नहीं कह सकते कि मेल नहीं जा सकता, मेल भी छूट जाएगा, फीमेल जो है वो नहीं जा सकती माशाल्लाह। अब जो है आज की इस वीडियो में आपको कुछ इन्फॉर्मेटिव भी बातें बताऊँगा और कुछ जो है आपको बताऊँगा माशाल्लाह। अब ब्रीडर सीज़न आ गया है, न्यू फैंसर आ गए हैं, उनके लिए हमने जो है वो बॉक्स वगैरह भी लगाना है। तो बॉक्स वगैरह हम कौन सा यूज़ करें और आपको बताएंगे इंशाल्लाह आप वो बॉक्स जो है वो सारा साल भी चला सकते हैं। ठीक हो गया। चले अब इंशाल्लाह आपको इस वीडियो में इन्फॉर्मेशन देगा। अगर किसी भाई ने मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो वो यार सब्सक्राइब कर लें, एक बटन क्लिक करें, आप जो है वो सब्सक्राइब कर लें। चलते हैं वीडियो की तरफ। अच्छा जी भाई, माशाल्लाह आपको बताया था कि दोनों बॉन्ड हो चुके हैं। अब हम इनको जो है वो इस साइड पे कर लेंगे। अब ये जो ब्लैक आई और जो है वो रेड आई और डेकिनो, ये देखेंगे ये जो साथ साथ बैठ रहे हैं ना, इन दोनों के, ये जो साथ साथ बैठ रहे हैं, इन दोनों को जो है हम इस साइड पे कर लेंगे बीच में। ये देखें, ये जाली से लगा देंगे ताकि ये भी जो है वो तैयार हो सके इंशाल्लाह। ये आज नहीं तो कल तक ये जो है वो चला जाएगा। वो भाई का कल एक्सीडेंट हुआ था, तो अल्लाह पाक जो है वो उसे सेहत दे। अभी आपको बताते हैं कि ये जो हमारे पास करीमिनो है ये, और ये हमारे पास अल्बाइनो स्प्लिट के अंदर है, अल्बाइनो स्प्लिट के अंदर है। इनके लिए हमने अभी बॉक्स का इंतज़ाम किया है, आपको भी दिखाते हैं और आप भी इस तरह का बॉक्स लेकर आएँ और इस बॉक्स के आपको फ़ायदे भी बताते हैं। चलिए जी भाई, ये आ गया हमारे पास बॉक्स। ये देखें, ये हमारे पास बॉक्स है सारा, आप देख चेक कर सकते हैं, अंदर से भी आप जो है वो देख सकते हैं। ठीक हो गया। ये डोर है इनके, एक डोर ये है, ये बंद हो गया, और दूसरा डोर भाई साहब ये है, इसका भी हम जो है वो बंद कर देते हैं। और ये इसका पीछे का लगाने वाला, और ये देख सकते हैं आप, बेहतरीन। हाँ, अगर आप लोग का केज जो है वो छोटा है, मेरा केज इतना बड़ा और ये एक पेड़ के लिए इनफ होता है, आप बॉक्स भी अंदर लगा सकते हैं सेफ्टी के लिए। ठीक हो गया। वरना ये पीछे पिंजरों के अंदर जाली दी होती है, ये दरवाज़ा है, ये आप देख रहे हैं, इसको हम अगर खोलेंगे, ठीक हो गया, खोलेंगे तो इधर हम बॉक्स लगा देंगे तो वो लाइन भी इनको अच्छी मिल जाएगी और वो बॉक्स के अंदर आ भी सकते हैं। हाँ, वो लोग लगाएं, ये न्यू फैंसर के बहुत ज़्यादा होता है, इनको समझ नहीं होती, वो बाहर आपको दे देते हैं, कहते हैं यार बाहर लगा दो। वो लोग लगाएं जिनका सेटअप जो है वो अंदर है, मतलब इंडोर है जो भी। ठीक हो गया। जिनका आउटडोर है वो जो है वो बाहर मत लगाएं, अंदर लगाएं। बाहर का ये होता है कि दरवाज़ा कोई सी भी यहाँ से खुल सकता है, कुछ भी हो सकता है, यहाँ से खुल गया दरवाज़ा तो भाई साहब इधर गया तो परिंदा जो है वो फरार हो सकता है। तो आपको बॉक्स के बारे में पूरी जो है इन्फॉर्मेशन देते हैं। आपका बॉक्स इस तरह का होना चाहिए, ये देखें, खुद बनाएं। तकरीबन ये बॉक्स मेरा पिछले सीज़न का है। अगर मेरे पुराने जो है वो सब्सक्राइबर होंगे, मतलब जो मेरे पिछले चैनल में सब्सक्राइबर थे, अब वो चैनल जो है वो रहा नहीं, तो अब उनको पता होगा कि ये पिछले सीज़न भी जो है मेरा बॉक्स चला है। ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह, ये जाली है, इनके लिए इनका हवा क्रॉसिंग वगैरह, वेंटिलेशन वगैरह हर चीज़ जो है उनको मिलती है। ठीक हो गया। उसके बाद जो है सर्दियों में कभी कभार जो है वो गर्मी आती है, तो हम लोग जो है ये इसको खोल देते हैं ताकि इसमें जो है वो हवा पास हो के। इससे हम बहुत खुश हैं ये बर्ड, क्योंकि हवा भी अच्छी सी चल रही है, मज़ा आ रहा है। और मैंने भी सोचा यार हवा चल रही है तो वीडियो भी थोड़ी सी बनाई जाए। तो ये बॉक्स का फ्रंट है। ठीक हो गया। इसके आगे एक पीस लगती है, वो भी मेरे पास नहीं है, वो भी लेकर आऊँगा इंशाल्लाह, वो भी आपको मैं उसके अंदर दिखाऊँगा जब मैं बॉक्स लगाऊँगा। तो बॉक्स के अंदर से ये होना चाहिए। ठीक हो गया। और कुछ लोग जो है वो अंदर जाली वगैरह लगाते हैं, आपने जाली नहीं लगवानी, आपने ये लोहे सा मिलता है स्टैंड सा,
ये आपने जो है वो लगा लेना है। इससे भी आपका जो है वो ये स्टैंड, अगर ये बॉक्स टूट भी गया वो कुछ भी होगा तो ये स्टैंड बचेगा, कि ये स्टैंड जो है वो लोहे का है और पेंट भी करा हुआ ना, इसको जंग लगेगा, इसका कुछ होगा। ठीक हो गया। ये भी मैंने इसको जो है कल धोया था, उसको मैंने जो है तकरीबन 3 से 4 दिन इसको मैंने धूप लगाई है। अभी भी मैंने धूप के अंदर रखा होगा, 5वां दिन जो है वो इसको लग जाए, क्योंकि अभी इतनी ख़ास धूप नहीं है, हवा चल रही है बहुत अच्छी। तो इंशाल्लाह ये आज भी हो जाएगा। तकरीबन कोई 5 से 6 दिन बाद जाके मैं जो है वो इसको बॉक्स लगा दूंगा, ताकि ये जो है अपनी नेस्टिंग वगैरह करे और ब्रीड वगैरह करे, तो आपको जो है अच्छी से अच्छी जो है चीज़ सीखने को मिल जाए, ताकि आप अपने बेड करें और ब्रीड वगैरह लें। चलते हैं अब रेट की तरफ। बहुत ज़रूरी बात, जो न्यू फेंसर है वो जो है वो बिज़नेस पे, तो जो है वो पुराने जो हैं वो तो छोड़ के चले गए हैं। नए जो हैं वो ज़रा कहते हैं यार हम लेंगे, यार हमारा बिज़नेस होगा ये। नहीं, शौकिया लें, शौकिया तौर पर रखें, बच्चे आएँ, बच्चे को सेल करें और उन्हीं बच्चों से आप लोग दाना ख़रीद कर लेकर आएँ और इन्हीं बर्ड्स को डालें। शौक करें, 1 पेयर रखें, 2 पेयर रखें या 3 पेयर, आपने जितनी आपके पास जो है वो पैसे हैं उतने आप पेयर रखें और बर्ड्स को पालें। ठीक हो गया। और अगली बात ये है कि कुछ जो है वो न्यू फैंसियर जो होते हैं वो बर्ड्स ले आते हैं मार्केट से, तो उनको जो है वो अच्छा पेयर जो है वो नहीं मिलता। ठीक हो गया। उनको ना मेल ना फीमेल का पता होता है। आपको मैं इसमें बता दूं कि लव बर्ड में मेल फीमेल हम लोग कंफर्म नहीं कर सकते, बिल्कुल कंफर्म जो है वो हम नहीं कर सकते बगैर डीएनए के। डीएनए वाला बर्ड जो है वो कंफर्म हम कह सकते हैं कि भाई ये मेल फीमेल है। इस तरह जो है वो मार्केट में जुगाड़ लगाते हैं, तो उसमें कभी कभार तुक्का लग जाता है उनका, कभी कभार जो है वो तुक्का नहीं लग सकता। कभी कभार वो मेल उठा लेते हैं, कभी कभार फीमेल उठा लेते हैं। आपको एक बात तो, आप मार्केट से नहीं, आप घर से लें, किसी के घर से लें और उससे भाई पूछे भाई मेल कौन सा है फीमेल कौन सा है। अभी देखें मेरे पास ये पेयर, इसको मैंने बॉन्ड कर लिया था, इसको मैंने यहाँ जैसे मुझे लगा यार ये आपस में जो है वो इस तरह की मेल फीमेल वाली हरकतें कर रहे हैं, तो फिर मैंने उसको फ़ौरन जो है एक अलग साइड पे एक जाली लगाकर मैंने उनको एक साइड पे कर दिया। जैसे ही वो बॉन्ड हुआ और मैंने उनको जो है वो साइड पे कर दिया। दूसरा पेयर मुझे भी अब हरकतें लगी थी जिसकी डैकिनो की और अल्बाइनो रेड आई की, तो मैंने सोचा यार इसको भी एक अलग करके देख लीजिए आए कि मेल है कि फ़ीमेल है। इसको अभी देखेंगे, टेस्ट करेंगे इंशाल्लाह जो है, अगर ये भी बॉन्ड हो गया, ये है फीमेल मेल है क्योंकि मैंने इसको टेस्ट कर लिया, बस इनका बॉन्ड होना लाजमी है। थोड़ा बहुत इनका अभी कच्चा बॉन्ड है, जिससे ही पक्का बॉन्ड होगा आपको दिखाएंगे, तो आपको भी यकीन आएगा हाँ भाई यार भाई जो है वो सही कह रहे थे। तो इसलिए जो न्यू हजरात हैं वो जो है इस चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लें। आपको इंशाल्लाह बॉन्ड होने के, अभी मैं आपको बताता हूँ, अगर आपका बर्ड बॉन्ड नहीं हो रहा, अभी मैं आपको थोड़ा सा जो है वो इन्फॉर्मेशन देता हूँ, आप बॉन्ड अपने बर्ड को किस तरह करेंगे। अपने बर्ड को आपने, आपके पास जो केज है, आप अपने केज को ना एक अलग जगह पर रख देते हैं और आप मार्केट वाले कहते हैं यार इसको ऐसी जगह रखो जहाँ पे कोई आए ना। अब आप लोग अपने शौक के लिए लेकर आते हो, अपना आपने शौक करना होता है, आपने देखना होता है। अब जो उसको हमने एक जगह पे रखते हैं, हम उसको देखें ना तो फिर क्या करें यार, ये सब कुछ झूठ है। ठीक है, आप अपने बर्ड को उस जगह पे रखें जिस जगह पे आपका आना जाना बहुत लगा रहे। आप आएँ जाएँ उठें बैठें, इस तरह बर्ड जो है वो डरेगा और वो जो बर्ड होगा वो दूसरा बर्ड होगा वो आपस में जुड़ेंगे, जुड़ने के साथ ही वो बर्ड जो है वो बॉन्ड हो जाएगा। इसके लिए भी इंशाल्लाह मैं एक वीडियो बनाऊंगा आपको बॉन्ड करने का तरीका, उसके अंदर पूरा जो है वो मैं समझाऊंगा। अभी छोटा छोटा जो है पॉइंट बता रहा हूँ, ताकि जो न्यू फैन से मेरे सब्सक्राइबर आ रहे हैं उनको पता चले कि यार इस हमें चैनल में हमें कुछ सीखने को मिलेगा और इंटरटेन भी हम लोग ज़रूर होंगे। ठीक हो गया। तो अभी के लिए इतनी वीडियो है, तो मेरे जो है वो न्यू सब्सक्राइबर के लिए भी है, तो आप जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट अच्छे से करें, लाइक करें और इस मेरी वीडियो को जो है वो शेयर करें, ताकि हम लोग एक छोटी सी जो है फैमिली बना सके। मुझे इजाज़त दें। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।